हेलो दोस्तों, अगर आपके इंस्टाग्राम के स्टोरी पर दोस्तों साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, या पर आपको कोई भी म्यूज़िक कोई भी सॉन्ग अगर आप लगाए हो दोस्तों, लेकिन यहाँ पर अगर आपको स्टोरी पर कोई भी साउंड नहीं सुनाई दे रहा है, जो भी आप साउंड जो भी म्यूज़िक आप लगाए हो दोस्तों इंस्टाग्राम के स्टोरी पर, तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं कि इस प्रॉब्लम को कैसे सही कर सकते हैं दोस्तों। जो आप अपने इंस्टाग्राम के स्टोरी पर आप कोई भी म्यूज़िक या कोई भी सॉन्ग लगाए हो दोस्तों, और पर आपको म्यूज़िक का आवाज़ नहीं आ रहा है यानी साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, जैसे आप देख पा रहे हो मेरे यहाँ पर साउंड आ रहा है। अगर आपका इस तरीके से साउंड नहीं आ रहा है दोस्तों, इस तरीके से मेरा भी अकाउंट पे इस तरीके से प्रॉब्लम था दोस्तों, तो मैं इस प्रॉब्लम को फिक्स किया हूँ। और आप कैसे इस प्रॉब्लम को हटा सकते हैं यानी इस प्रॉब्लम को आप कैसे सही कर सकते हैं और अपने इंस्टाग्राम की स्टोरी पर आप सॉन्ग ला सकते हैं दोस्तों, मैं इस वीडियो में आपको जेन्युइन तरीका बताऊँगा। तो वीडियो को अंत तक देखना। आप वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर दोस्तों। तो इसके लिए यहाँ पर आपको पहला तरीका क्या है, यहाँ पर आपको इससे जो आपका प्रॉब्लम है उसका एक स्क्रीनशॉट ले लेना होगा। लेने के बाद यहाँ पर आपको यहाँ से पहले बैक आ जाना होगा। बैक आने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना फ़ोन का सेटिंग्स ऐप दिखाएगा। सिंपल आपको अपना फ़ोन का सेटिंग्स ऐप को ओपन कर लेना होगा इस तरीक़ा से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाएगा ऐप मैनेजमेंट या ऐप्स, तो सिंपल आपको ऐप मैनेजमेंट या ऐप्स में क्लिक करके दोस्तों यहाँ पर आपको ऐप मैनेजमेंट दिखाएगा या प्ले लिस्ट, इसमें आपको क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको देखना होगा आपका इंस्टाग्राम ऐप कहाँ पर, उसको ऊपर आपको क्लिक कर लेना होगा। इंस्टाग्राम के ऊपर क्लिक करना, स्टोरेज यूजर्स में क्लिक करके दोस्तों क्लियर कैसे करना होगा दोस्तों अपना इंस्टाग्राम को। अगर आपको इंस्टाग्राम अकाउंट का पासवर्ड और आपको यूज़र नेम पता है तो यहाँ पर आप क्लियर डाटा भी कर सकते हो। अगर नहीं पता है दोस्तों, नहीं भी करने से चलेगा। उसके बाद दोस्तों आपको अपना फ़ोन का प्ले स्टोर ऐप है, इसको ओपन कर लेना होगा इस तरीक़े से। जैसे यहाँ पर आप अपने प्ले स्टोर को ओपन करोगे, यहाँ पर आपको सर्च बार में सर्च कर लेना इंस्टाग्राम। जैसे यहाँ पर आप इंस्टाग्राम सर्च करोगे, अगर आपका इंस्टाग्राम ऐप अपडेट आया दोस्तों उसको अपडेट कर लेना लेटेस्ट वर्जन। मेरा ये प्रॉब्लम ठीक हो गया। अगर आपका नहीं ठीक हुआ दोस्तों तो आपको ये अपडेट करके अपने इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना होगा। और यहाँ पर आपको एक बार चेक कर लेना होगा कि आपका ये प्रॉब्लम सही हुआ या नहीं, आपका म्यूज़िक आया नहीं। बहुत लोगों का आ जाता है इस तरीके से करने से। अगर आपका नहीं आता है दोस्तों तो सिंपल आपको अपना इंस्टाग्राम ऐप को ओपन कर लेना होगा। ओपन करने के बाद अपना प्रोफाइल में क्लिक कर लेना होगा। इंस्टाग्राम के प्रोफाइल में क्लिक करने का दोस्तों यहाँ पर आपको दिखाएगा 3 लाइन। सिंपल आपको 3 लाइन में क्लिक करके यहाँ पर आपको नीचे आ जाना होगा। एक जगह दिखाएगा, मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर आपको दिखाएगा हेल्प। सिंपल आपको हेल्प में क्लिक करके यहाँ पर आपको रिपोर्ट प्रॉब्लम दिखाई, इसमें आपको क्लिक करना होगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आपको ये ऑप्शन है, इसको ऑफ करके यहाँ पर आपको इंक्लूड रिपोर्ट प्रॉब्लम में क्लिक करना होगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे का इंक्लूड कंटिन्यू, सिंपल आपको इंक्लूड कंटिन्यू में क्लिक कर लेना होगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको इस तरीके से पेज आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको अपलोड दिखाएगा। सिंपल आपको अपलोड में क्लिक कर लेना होगा दोस्तों। जैसे यहाँ पर आप अपलोड में क्लिक कर लोगे, यहाँ पर आपको अपना फाइल में लेकर चला जाएगा। जो आप स्क्रीनशॉट लिए थे अपने इंस्टाग्राम के स्टोरी का, उसका यहाँ पर आपको उस स्क्रीनशॉट को अपलोड कर देना होगा दोस्तों। उसके बाद यहाँ पर मैं जो लिख रहा हूँ उसको यहाँ पर आपको सेम टू सेम लिखना होगा। जैसे मैं यहाँ पर आपको उसको लिख देता हूँ, आपको भी अब यहाँ पर सेम बाय सेम लिखना होगा। उसके बाद अगर आपको नहीं लिखना आता है दोस्तों तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। उसका अब सेम लिखने के बाद आपको सेंड में क्लिक करना होगा। मैं पहले लिख लेता हूँ दोस्तों। तो यहाँ पर आपको दोस्तों लिखना होगा, हेलो इंस्टाग्राम टीम, आई कांट हियर द सॉन्ग ऑन माई इंस्टाग्राम स्टोरी, प्लीज़ फिक्स इट एज सून एज पॉसिबल, थैंक्स। यहाँ पर आपको सेम लिखने के बाद यहाँ पर आपको सेंड में क्लिक कर देना होगा दोस्तों। और आपका इंस्टाग्राम का जो स्टोरी में म्यूज़िक प्रॉब्लम था ये आपका सॉल्व हो जाएगा 100%। अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाता है तो कमेंट में जो लिखना। और अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है दोस्तों, और एक वीडियो मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में या एंड स्क्रीन में, उसको आप क्लिक करके देखकर आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। 100% इस वीडियो से आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा दोस्तों। और वीडियो हेल्पफुल लगे तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना जरूर। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।